like a Hellcat. गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, क्लास केजी फर्स्ट केजी सेकेंड साउंड ऑफ वोवेल ओ पढ़ने जा रहे हैं आज हम। MOP मॉप, LOG लॉग, COT कॉट, BOX बॉक्स, BOY बॉय, POD पोड, BONE बोन, FROG फ्रॉग। कुछ लेटर्स और दे रखे हैं जिसको आपको पढ़ना है। DOT डॉट, नॉट, लॉट, हॉट, गॉट, पॉट। COP कॉप, मॉप, हॉप, पॉप, टॉप, लॉप। FOG फॉग, हॉग, डॉग, जॉग, लॉग, बॉग। GOLD गोल्ड, होल्ड, सोल्ड, कोल्ड, बोल्ड, टोल्ड। HOCK हॉक, लॉक, मॉक, डॉक, रॉक, सॉक। इन सभी को आपको पढ़ना है। अब हम आएंगे नेक्स्ट पेज पर। यहाँ आपको एक्सरसाइज देके रखी हुई है। यहाँ पे आपको राइट द मिसिंग लेटर्स करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको वोवेल ओ साउंड को फील करना है। COT कॉट, BOX बॉक्स, MOP मॉप, LOG लॉग, BOY बॉय, TOP टॉप, BONE बोन, TOLD टोल्ड, MOCK मॉक। अभी स्पेलिंग्स दे रखी है, इनको आपको करेक्ट करना है। HOT हॉट, POD पॉड, DOG डॉग, GOLD गोल्ड, LOCK लॉक, ROCK रॉक, ठीक है। ये आप सभी को करना है और पढ़ना भी, ठीक है स्टूडेंट्स। थैंक यू एंड बाय।